पेड़ पूरा जो है जड़ से उखड़ गया है। तो पोल खड़ा होगा अभी 3-4 दिन तो लफड़ा लगेगा इसे ही पोल में। इटखोरी प्रखंड की भी बात बता रहा हूँ कि कल वहाँ भी एक बुजुर्ग आदमी साइकिल लिए हुए कनेल में गिर जाते हैं और वो भी स्थिति होती है कि वो भी मौत उनकी भी हो जाती है। तो बहुत सारी मौत की खबरें आ रही है। और थोड़ा सा तस्वीर में कहेंगे कि थोड़ा सा घर को दिखा दे। वो उसमें जी जी वो घर जो है ना पूरी तरह से डूब चुका था। बहुत ज़्यादा डर में मैं जब खुद कवरेज कर रहा था तो मुझे खुद डर लग रहा था। मैं खुद साइड हो गया फिर तुरंत। तो नदी के किनारे जो पेड़ थे ये सारा मतलब पॉइंट पर मतलब एक मिनट में ये बह रहा था। जोहार हजारीबाग में फैज अनवर आप देख रहे हैं जोहार हजारीबाग। कल का स्थिति जो हम लोग खड़े हुए यहाँ पे पितीज पुल है इटखोरी का, आप देख सकते हैं पीछे से जो पानी का तूफान था बहुत तेज़ी से आ रहा था और जैसे ही यहाँ पे आया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पूरा का पूरा ट्रांसफार्मर और सेटअप जो है वो यहाँ से बहा कर ले गया और कई घर जो है इसके चपेट पे आ गए हैं। कल का वीडियो आपको दिखाते हैं हम लोग, थोड़ा सा आप क्लिप देखिए। वैसा माहौल था लेकिन आज का माहौल जो है पूरा चेंज हो गया है। यहाँ देखिए गांव वाले हैं, इसी गांव में रहते हैं, उनसे जानेंगे कि क्या था माहौल। आप लोग थे कल यहाँ पे, क्या हुआ था कल? पूरा ये जो है पूरा भरा हुआ था। हाँ। और वो जो घर जो है वो जो उतर देखिए वो जो है हाँ। वो पूरा खिड़की तरफ से पूरा पानी उसका चला गया था अंदर। अच्छा। में और पूरा एकदम मतलब हम लोग अपना लाइफ में कभी नहीं देखे थे कि इस तरह का भी मतलब माहौल जो बना था। हाँ। तो अचानक हो गया था कि मतलब पानी होते होते ऐसा पानी होते होते हुआ होगा, लगातार पानी लगातार हो रहा था। उधर से पानी अचानक आया, पूरा एकदम मतलब भर चुका था। हाँ। वो जो घर देख रहा है मुंगिया जो स्टील लिखा हुआ है, हाँ। वहाँ से ऊपर पानी चढ़ गया था उसका। अच्छा, घर के ऊपर तक? हाँ, ये ट्रैक्टर पर सब झपा गया, सब डूब गया था। और ये देख सकते हैं ट्रांसफार्मर के साथ पूरा जो है पोल पूरा है गिर चुका है यहाँ पे। और बिजली भी बाधित है। कई जो ये 33,000 वोल्ट है ना, 33,000 वोल्ट ये सारा जो है इससे ही बाधित है। हम लोग नीचे जाएंगे और दिखाएंगे आपको कि कई पेड़ जो है कल के बाढ़ के चपेट में जो है आ गया है और पूरा एरिया जो है इटखोरी, पितीज, बलबल और भी एरिया हम लोग जो दिखा रहे थे वो बाढ़ के चपेट में आ गया था। और ये देखिए पूरा का पूरा किस तरह से जब बाढ़ का बहाव होता है तो कुछ नहीं देखता है, पावरफुल से पावरफुल चीज़ को बहा के साथ में ले जाता है। और वही हुआ, कई जानवर के साथ जो है कई ट्रांसफार्मर और कई पोले जो हैं बिजली के वो साथ में बहा कर ले गया। तो आप देखिए यहाँ का अभी का नज़ारा देखिए क्या है यहाँ पे। यहाँ जो माहौल है ये हेवी हाई टेंशन वायर जो है वो टूट चुका है यहाँ पे। और ऐसा बाढ़ का प्रकोप देखने को मिला है हम लोगों को यहाँ से। तो ये 33,000 वोल्ट है तो कितना टाइम लगेगा इसको बनने में? अभी कोई गारंटी नहीं है, अभी कोई गारंटी नहीं है। ये जो इससे कितना लोग प्रभावित हुआ, मतलब कितना गांव प्रभावित? कम से कम 2-3 प्रखंड। 3 प्रखंड? पूरा इस एरिया से 3 प्रखंड में लाइट नहीं है अभी? नहीं मतलब जीरो बिजली कल से ये कल है। 24 घंटा के आसपास हो गया है ना। तो देख सकते हैं 24 घंटा के आसपास हो गया है। और जो बिजली जो 3-4 प्रखंड में नहीं है उसका कारण ये है कि ये 33,000 का जो तार है ये कल के बाढ़ में बह गया है बुरी तरह से। और इसको अभी निकालने में काफ़ी समय लग सकता है क्योंकि आप देख सकते हैं हालत बहुत ख़राब हो गई है। पूरा का पूरा टीम जब तक नहीं लगेगा इसको हटाया नहीं जा सकता है। और 3-4 प्रखंड में बिजली नहीं होने के कारण जो है मतलब लोगों का जीवन जो है अस्त व्यस्त हो गया है। तो जो लोग भी अगर वीडियो देख रहे हैं चतरा से 3-4 ब्लॉक के जो लोग हैं वो लोग अभी ये समझिए कि अभी लाइट आने में काफ़ी देर है क्योंकि ये जो 33,000 का वोल्ट है वो क्षतिग्रस्त हुआ है और बारिश की संभावना भी है ना। बारिश की संभावना, सुबह से बारिश हो रही है, इसीलिए बनने में दिक्कत हो रहा है। तो मतलब अभी 8-10 घंटा और लग सकता है ना। कोई गारंटी नहीं है, कोई गारंटी नहीं, मतलब और भी टाइम लग सकता है। अभी तो पोल खड़ा होगा अभी 3-4 दिन तो लफड़ा लगेगा इसे ही पोल खड़ा करने में। कहाँ रखे क्या रखे, और फिर अगर पानी तेज हो गया तो नहीं बन पाएगी, बहुत दिक्कत होगा। तो यही देखिए बिजली का जो है संकट वो बहुत बड़ा यहाँ पे हो सकता है क्योंकि जैसी स्थिति में ये पोल की हालत हुई है उसको बनाने में शायद बहुत टाइम लग सकता है। यहाँ बिजली विभाग के लोग हैं जो लोग लगे हुए हैं काम पे, लेकिन 3-4 ब्लॉक का जो हालत है वो देखिए ख़राब हो गया है। हम लोग जहाँ पे पहुँचे हैं वहाँ पे देख सकते हैं कई विशाल पेड़ जो है जिसको नदी के बहाव में वो बह गया। अब इतना भयावह नज़ारा था, आप देख सकते हैं एक साथ कई पेड़ जो है वो बह गए और कई पेड़ जो अभी भी गिरे हुए हैं नदी के शोर किनारे वो आप देख सकते हैं। और ये बिजली का तो तार ऐसा क्षतिग्रस्त हुआ है कि बनने में शायद काफ़ी टाइम लग जाए और 3-4 ब्लॉक का जो प्रभावित होगा क्योंकि 33,000 का
ये वोल्ट है, 33,000 वोल्ट का ये तार है, जिसकी वजह से काफ़ी परेशानी होगी बिजली में। देखिए पेड़ पूरा जो है जड़ से उखड़ गया है और जिसमें कई खंभे थे। हाँ, तो मेरे साथ यहाँ इटखोरी के कुछ रिपोर्टर हैं, आप देखिए, जिन्होंने बहुत ग्राउंड पे जाके रिपोर्ट किया था और पानी में डूब डूब के जो है रिपोर्टिंग किया था। उन लोग का वीडियो हम लोग देख रहे थे। ये जीवन दुनिया से है मेरे साथ। क्या नाम है आपका? जी महेश कुमार नाम है। और बता दें कि कल जिस तरह से हम लोग रिपोर्टिंग यहाँ पे कर रहे थे, और बता दें कि कल ये जो अब अभी यहाँ जहाँ हम लोग अभी खड़ा हैं, इस जगह जो है ना सब पूरा एक तरह से एकदम जलमय था। और बता दें कि हम लोग रोड पे से कवरेज कर रहे थे। सबसे पहले हमने वीडियो को कवरेज यहाँ किया था। उस समय बता दें कि वहाँ पे एक छोटा पुलिया है, वहाँ से हम लोग कवरेज किए थे। उस समय जो आप थोड़ा सा तस्वीर में कहेंगे कि थोड़ा सा घर को दिखा दे, वो उस समय जी जी वो घर जो है ना पूरी तरह से डूब चुका था। मतलब बता दें कि वो 2 तल्ला मकान है, आधा जो है बता दें कि जलमय हो गया था। जब हम लोग वहाँ पे सीओ और प्रखंड पदाधिकारी जब आए थे, तो हम लोग कोशिश किए कि उस घर में जाकर स्थिति को दिखाएं। हम लोग उसके घर में भी गए। घर का स्थिति इतना था कि बता दे कमर भर पानी उसके घर के अंदर घुसा हुआ था। और ये अब तस्वीर के थोड़ा सा हम कहेंगे, थोड़ा सा इस तस्वीर के इन लोग को दिखाइए ना। यहाँ बता दे ये लोग पूरा मतलब जो है ना, ये अब खिड़की देख पाते होंगे, खिड़की है वहाँ तक पानी ही पानी भरा हुआ था। ये जो अभी हम लोग जिस जगह पे है ये दिख नहीं रहा था। ये पेड़ जो आप दिखा दे, हम ये पेड़ की बात करें तो नदी के किनारे जो पेड़ थे, ये सारा मतलब पॉइंट पर मतलब एक मिनट में ये बह रहा था। बिल्कुल। तो ये बताइए, ये जो बिजली अब है 3-4 प्रखंड में बोल रहे हैं कि प्रभावित हुआ, कौन कौन प्रखंड है? बता दें कि 33,000 का जो बिजली का तार है, ये इटखोरी से जोड़कर चतरा जिला मुख्यालय जोड़ती है। और बता दें कि यहाँ पे जिस तरह से यहाँ पे 1 दर्जन, सिर्फ ये नदी में 1 दर्जन से अधिक पोल गिर चुका है, जिसके कारण 48 घंटे से ये अन्य प्रखंड है जिसका अंधेरा अभी सामना करना पड़ रहा है लोगों को। बिल्कुल। तो मेरे साथ एक और है, माँ अम्बे न्यूज़ से लगातार ये लोग जो है जब बाढ़ आया था तो यहाँ ग्राउंड पे रिपोर्टिंग कर रहे थे। कैसा एक्सपीरियंस था? पहले ऐसा एक्सपीरियंस मिला था आप लोगों को? अपने लाइफ में भैया ये पहली बार बता रहा हूँ कि ऐसा कभी नहीं देखा था जब से हमने इस धरातल पर रिपोर्टिंग किया हुआ और जब से यहाँ पहुँचा है। तो ऐसा माँ अम्बे न्यूज़ से हैं, क्या नाम हुआ? रवि कुमार मेरा नाम हुआ। और कहीं ना कहीं जिस तरह से ये भावाहक इतना बाढ़ जो था, ये पहली बार देखने को मिला। जो बुजुर्ग थे वो भी कहते थे कि 1980 में ऐसा बाढ़ देखने को मिला था। उसके बाद आज तक ऐसा बाढ़ देखने को नहीं मिला था, जिसमें कि कई मवेशी और कहीं ना कहीं गिद्धौर प्रखंड की बात दर्दनाक आ रही है कि वहाँ से इंसान भी बह गए, कई बकरियाँ बह गई, मवेशी भी। एक व्यक्ति ने कमेंट किया था कि मेरे पिताजी या दादा शायद बाढ़ में बह गए हैं। उतना ही नहीं, मैं इटखोरी प्रखंड की भी बात बता रहा हूँ कि कल वहाँ भी एक बुजुर्ग आदमी साइकिल लिए हुए कनेल में गिर जाते हैं और वो भी स्थिति होती है कि वो भी मौत उनकी भी हो जाती है। तो बहुत सारी मौत की खबरें आ रही है। और जिस तरह से बाढ़ थी, वो ये नदी ही नहीं, बता दें कि ऐतिहासिक माँ भद्रकाली मंदिर की नदी जो है मुहाने नदी, उसका भी प्रचंड रूप देखने को मिल रहा था। ये आप लोग कहाँ पे थे? वहाँ पे पुल पे ही कवरेज कर रहे थे। यहाँ पे सबसे बड़ा ये चीज था कि प्रशासन की तारीफ करनी होगी। इटखोरी प्रशासन, पुलिस भी और साथ में साथ वीडियो मैडम, सीओ मैडम और वीडियो सर दोनों आकर सभी को रेड अलर्ट में रखे हुए थे, सभी को हटा रहे थे। सभी कोशिश कर रहे थे कि यहाँ बच्चे और जो लोग हैं इससे दूर रहें। आपको बता दें कि पुल जो हिल रही थी, इतना धारा तेज था पानी का, बहुत ज़्यादा डर में मैं जब खुद कवरेज कर रहा था तो मुझे खुद डर लग रहा था। मैं खुद साइड हो गया, फिर तुरंत साइड से कवरेज लेने लगा। तो देख लीजिए जिस तरह से दोनों रिपोर्टर ने बताया है, एक जीवन दुनिया के और एक माँ अम्बे के, जो ग्राउंड पर रिपोर्टिंग कर रहे थे 48 घंटा से अंधेरा में। उसका कारण यह है कि बिजली का पोल जो है टूट चुका है, ट्रांसफार्मर जो है वहाँ पे गिर चुका है और 33,000 वोल्ट है ये। और कई ऐसे बिजली के खंभे हैं जो गिरे हुए हैं, जिसको बनाने में शायद बहुत टाइम लगेगा। बिजली विभाग के लोग इस पे लगे हुए हैं, लेकिन अगर बीच में बारिश आ जाती है तो फिर उनको बनाने में दिक्कत आएगी। क्षेत्र की बात कर लेते हैं, एक क्षेत्र की भी बात कर लेते हैं। इस बारिश में किसानों को कमर तोड़ दिया है। हम लोग तो ग्राउंड रिपोर्ट यहाँ तो हम लोग दिखाए थे, लेकिन जब हम लोग फिर स्थिति को देखने के लिए निकले हैं, कई जगहों पर हमने गया तो वहाँ पे घरों को देखा तो कई जगह का घर की क्षतिग्रस्त हो गई है। लेकिन किसान की खेती जो 10 एकड़ में या कोई 10 कट्ठे में टमाटर की खेती लगाए थे, वो पूरी तरह से बह गया है। उनको रो रो कर जिस तरह से बुरा हाल हो गया, हमने कवरेज जब कर रहा था हमें भी दुख लगने लगा कि क्या इस तरह का माहौल हम लोग कभी ऐसा नहीं देखा था। कई लोग ने बताया कि हम लोग 1980 में इस तरह का दृश्य देखा था, लेकिन 2025 में इस तरह का पहली बार देखे हैं। इस तरह का कभी हम लोग नहीं देख पाए थे। तो देखिए धीरे धीरे बहुत सारी बातें निकल के आ रही है, जैसे किसानों का फसल बर्बाद हो गया, कई लोगों के जो मिट्टी के घर थे वो बर्बाद हो गए, और कई जो बुजुर्ग व्यक्ति थे वो लोग बह गए, मवेशी बह गए, पेड़ और
पौधे का कितना नुकसान हुआ वो आप देख ही रहे हैं, और साथ में बिजली का जो मार है वो चतरा जिला झेल ही रहा है। तो इस तरह से बाढ़ का जो प्रकोप रहा है वो बहुत भयावह रहा, और एक ही दिन में कल का जो जल स्तर था वो खतरनाक था, और आज का जो जल स्तर है उसमें बहुत बदलाव है। आज पूरा कम हो गया है पानी, मतलब साइलेंटली एकदम बह रहा है, लेकिन कल जो पूरा उफान में था वो हम लोगों ने भी बलबल में देखा था। तो ये नज़ारा जो है हज़ारीबाग के आसपास ज़िला में पहली बार ऐसा इतिहास में देखा जा रहा है कि बाढ़ जो है इस तरह से रूप लेता होगा। तो सोचिए आप, बिहार में, बंगाल में जिस तरह से बाढ़ लगातार हर साल आता है, कितना जान माल का नुकसान होता है, उसी तरह का नुकसान। हम और बताना चाहेंगे कि मुहानी नदी, जैसे मैंने भद्रकाली का कहा, प्रचंड रूप में थी, और वो पानी फाल्गु में ही जाकर मिलती है। तो सबसे ज़्यादा तो सोच, जब मैं रिपोर्टिंग कर रहा था तो यही लग रहा था कि ये पानी बिहार में जाएगी और बिहार में भी किस तरह की तबाही मचाएगी, ये सोचने वाली बात होगी। तो वही फाल्गु नदी में मिलता है मुहानी नदी, और मुहानी नदी का हालत आप लोगों ने देखा ही था। और अभी कुछ एरिया का हम लोग दौरा करेंगे और जानेंगे कि क्या है माहौल।